आज तुम्हारा भाई जा रहा है काठमांडू बाइक से। मेरा नाम है अली अकबर, मैं बिहार के रहने वाला हूं। तो मैं आज बाइक से काठमांडू जा रहा हूं और मुझे काठमांडू का ट्रिप बहुत अच्छा लगता है। मैंने सुबह जल्दी जग गया, कल चलाया, ब्रश करना शुरू कर दिया। ब्रश करके मैंने फ़्रेश होकर के और बाइक लेकर मैं सफ़र पर निकल गया। और ये नेपाल और कोसी जो ब्रिज है, नेपाल और भारत का जो बॉर्डर है कोसी बनाता है, वहाँ से मैंने ये पुल को क्रॉस किया। तो मैंने सोचा इस पुल को भी आपको दिखा दूँ। बहुत अच्छा ये नज़ारा है। अभी जस्ट पानी आया है, बाढ़ आया है, ठीक है ना। तो मैं फिर बाइक लेकर के चल दिया और रास्ते में मुझे एक बहुत ही खूबसूरत और बहुत ही अच्छा नज़ारा मिला पहाड़ का। तो मैंने सोचा आप सबको दिखाने के लिए कैप्चर कर लूँ। यहाँ पर मैंने रुक के वीडियो बनाना शुरू कर दिया। रास्ते में बारिश आया, मैंने रुक गया। फिर इस बेहतरीन नज़ारा को देखने के लिए फिर मैंने सफ़र को स्टार्ट कर दिया, ठीक है। तो भाई को सपोर्ट करो, भाई को लाइक और सब्सक्राइब करो, भाई के चैनल के लिए आगे बने रहो। मैं आगे इससे भी बेहतर नज़ारा आप सबको दिखाऊंगा। तो मेरा वीडियो कैसा लगा आप सब कमेंट करके बताओ, ठीक है। चलो चैनल को सब्सक्राइब करो।